बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन इकराम, नई वीडियो में आपको खुशामदीद कहते हैं। तालिबान के हाथों चित्रौल के बाद अमरीकी अफवाज अफगानिस्तान से भाग निकली। डेडलाइन से पहले ही अमरीकी अफवाज ने अफगानिस्तान को खाली कर दिया। इनखला में तेजी सिर्फ और सिर्फ तालिबान के डर की वजह से सामने आई है। नेटो और अमरीका चारों शाने चित। वीडियो में आगे जाकर आपको बताएंगे कि मुजाहिदीन ने अफगानिस्तान के किन इलाकों पर कंट्रोल हासिल कर लिया है और कब तक अपनी हुकूमत का ऐलान कर सकते हैं। अशरफ गनी को जान के लाले पड़ गए। वीडियो के आखिर में आपको बताएंगे कि एक तरफ अमरीकी फौज अफगानिस्तान से दुम दबाकर भाग रही है और दूसरी जानिब अपनी जान बचाने के लिए वो तालिबान पर फिजाई हमलों की गीदड़ भभकियां दे रही है। इस टॉपिक का आगाज करने से पहले नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन पर क्लिक कर लें, ऑल नोटिफिकेशंस को ऑन कर लें ताकि हमारी नई आने वाली वीडियोस आपको बर वक्त मिल सकें। नाज़रीन कराम, अफगानिस्तान की सूरत हाल इंतहाई तशवीशनाक होती जा रही है और यह बात बिल्कुल वाज़े और रोज़े रोशन की तरह आया है कि अगर अफगानिस्तान के हालात खराब हुए तो पाकिस्तान भी इसकी ज़द में जरूर आ जाएगा। ऐसा होना पाकिस्तान के लिए खतरे से खाली नहीं, जबकि अमेरिका और भारत के लिए इसमें फायदा ही फायदा है। भारत यह चाहता है कि अमेरिका इस खिते से किसी सूरत भी ना जाए और अफगानिस्तान में तो हमेशा हमेशा के लिए डेरे डाले। लेकिन अफगान तालिबान के हाथों जो शिकस्त सुपर पावर अमेरिका को हुई है, अमेरिका को अमेरिकी फौज, उसकी टेक्नोलॉजी और उसके बेशुमार असले ने जरा फायदा नहीं पहुंचाया और अफगान तालिबान ने अमेरिकी फौज का असला छीनकर उन्हीं के खिलाफ इस्तेमाल किया है। अब हालात मजीद अबतर होने जा रहे हैं। अमेरिकी फौज के इनखला के बाद तालिबान उनके असले को माले गनीमत के तौर पर इस्तेमाल कर रहे हैं। शुनीद है कि अमेरिकी फौज के मार्क 1 हेलीकॉप्टर्स भी तालिबान के हाथों में लग गए हैं। ऐसे में अफगान तालिबान के पास मजीद वक्त आ गया है और वो गनी हुकूमत को टफ टाइम देने के लिए तैयार हैं। अब इक्तदार की जंग का आगाज हो चुका है। तालिबान अशरफ गनी हुकूमत को मानने के लिए तैयार नहीं और गनी हुकूमत चाहती है कि तालिबान इक्तदार से दूर रहें, लेकिन तालिबान टलने से थोड़ा टल जाएंगे। उन्होंने कई इलाकों पर कब्जा कर लिया है। भारत की ख्वाहिश के बरक्स अमरीकी फौज अफगानिस्तान से दुम दबाकर भाग रही है और खबरें मौसूल हो रही हैं कि इस वक्त अमरीकी फौज की बहुत थोड़ी तादाद अफगानिस्तान में रह गई है। सिर्फ वो फौजी जो अमरीकी सफारत खाने की सिक्योरिटी की जिम्मेदारी संभाल लेंगे या वो फौजी जो काबुल एयरपोर्ट की हिफाजत करेंगे। इसके अलावा तमाम के तमाम अमरीकी फौजी अफगानिस्तान से भाग चुके हैं। तालिबान की फतूहात का सिलसिला अभी जारी है और वो एक के बाद एक जिला फतह कर रहे हैं। वो कब तक अपनी हुकूमत का ऐलान कर सकते हैं, इसके बारे में इस वीडियो में आपको बताएंगे और वीडियो के आखिर में अपनी शिकस्त को देखते हुए और अपनी जान बचाने के लिए अमरीकी फौजी तालिबान के खिलाफ कैसे धमकियों पर उतर आए हैं, इस पर बात करेंगे। हालांकि अमरीकी फौज इस हालत में नहीं है कि वो तालिबान को धमकियां दे, क्योंकि अब उनकी जान अल्लाह के बाद तालिबान के हाथों में है। अमरीकी फौज सदर जो बाइडन की तरफ से अफगानिस्तान से 11 सितंबर को दी गई डेडलाइन से पहले ही चंद दिनों में इनखला करने लगी है। बरतानवी खबर रसां इदारे रॉयटर्स के मुताबिक ये बात मंगल को अमरीकी हुकाम ने नाम जाहिर न करने की शर्त पर बताई। अफगानिस्तान में अमरीकी सफारतकारों की हिफाजत और मुमकिना तौर पर काबुल एयरपोर्ट की हिफाजत में मुआवनत करने वाले फौजी एहलकार इस इनखला में शामिल नहीं हैं। अमरीकी हुकाम ने रॉयटर्स को बताया कि अफगानिस्तान में 650 के करीब फौजी सफारत खाने पर तैनात होंगे। जून के आगाज में 50% फौजी चले जाने के बाद अमरीकी फौज ने इनखला की रफ्तार के हवाले से तफसीलात देना बंद कर दी हैं और अमरीकी अफवाज के इनखला में तेजी ऐसे वक्त में हो रही है जब मुल्क में तालिबान के हमले बढ़ रहे हैं। दूसरी जानिब काबुल पर तालिबान की दस्तक से गनी इंतजामिया में खलबली मची हुई है। कौमी मुफाहमती कमेटी के इजलास में नेटो इनखला पर इजहार तशवीश किया गया है। ऐवान सदर में होने वाले इजलास में सदर अशरफ गनी, एग्जीक्यूटिव काउंसिल के चेयरमैन अब्दुल्ला और कमेटी के दीगर अरकान ने शिरकत की है। अब्दुल्ला ने सियासतदानों को तालिबान के खिलाफ उकसाते हुए उन्हें अफगान फोर्सेस की भरपूर हिमायत पर जोर दिया है और तालिबान पर मुज़ाकरात में सुस्ती और हमलों में तेजी का इल्जाम आयद किया है। साथ ही पायदार अमन की ख्वाहिश का इजहार भी किया है। दूसरी जानिब जर्मनी का आखिरी फौजी भी अफगानिस्तान से रवाना हो गया है, जबकि इटली ने हेरात का
मिलिट्री कैंप अफगान फौज के हवाले कर दिया है। इक़्तिदार की तब्दीली के खौफ पर बैरून ममालिक जाने के लिए पासपोर्ट ऑफिस में मुल्क भर से दरखास्तों में इजाफा हुआ है और यौमिया हजारों पासपोर्ट बनाए जा रहे हैं। दूसरी जानिब मुख्तलिफ सूबों में तालिबान की पेशकदमी जारी है। काबुल में खुफिया इदारे के अफसर को भी कत्ल किया गया है। तफसीलात के मुताबिक अफगान एग्जीक्यूटिव काउंसिल के चेयरमैन अब्दुल्ला ने वावेला किया है कि गैर मुल्की फौजी इनखिला से अफगानिस्तान की बका खतरे में पड़ गई है। ईवान सदर में कौमी मुफाहमती कमेटी के छठे इजलास से खिताब करते हुए अब्दुल्ला का कहना था कि फौजी इनखिला के बाद जंग में शिद्दत आ गई है। उन्होंने कहा, मुबैना तौर पर तालिबान इस सूरत हाल से फायदा उठा रहे हैं। गैर मुल्की अफवाज के जाने से कुछ इलाकों में फितरी तौर पर खला पैदा हो गया है। अगरचे दोनों फरीकैन दोहा मुज़ाकरात के तहत राब्ते में हैं, लेकिन इसके बावजूद हम अमन मुज़ाकरात में कोई पेशरफ्त होते नहीं देख रहे। तालिबान मुज़ाकराती अमल को इंतहाई सुस्त रवि से चला रहे हैं, जबकि जंग के मैदान में उनकी कार्रवाइयों में तेजी आती जा रही है। चेयरमैन एग्जीक्यूटिव काउंसिल का यह भी कहना था कि हम ऐसे मोड़ पर हैं जहां हम पायदार अमन की बात कर रहे हैं, लेकिन तालिबान दारुल हुकूमत पर दस्तक दे रहे हैं। उन्होंने सियासतदानों पर जोर दिया कि वो तालिबान के खिलाफ अफगान फोर्सेस की भरपूर हिमायत करें। उन्होंने दावा किया कि शहरी अब कह रहे हैं कि हमने उनके लिए क्या किया और वो हमें बचाने के लिए क्या कर रहे हैं। उन्होंने मजीद कहा कि पड़ोसी और इलाकाई ममालिक के लिए ये एक बेहतरीन मौका है कि वो पायदार अमन के लिए अफगानिस्तान की हिमायत करें। इजलास में अफगान सदर अशरफ गनी और कमेटी के दीगर अरकान ने भी शिरकत की। दूसरी जानिब अफगानिस्तान में इत्तेहादी अफवाज के रुकन मुल्क की हैसियत से 20 साल मौजूदगी के बाद जर्मनी ने अपना फौजी इनखिला मुकम्मल कर लिया है और गुज़श्ता रोज आखिरी जर्मन फौजी भी अफगानिस्तान से वापस अपने मुल्क रवाना हो गया है। जर्मनी की वजीर दिफा ने बताया है कि जर्मन फौज का आखिरी सिपाही भी बाहिफाजत अफगानिस्तान से वापस जर्मनी अपने घर पहुंच गया। उन्होंने अफगानिस्तान में 2001 से तैनात रहने वाले 1.5 लाख से ज्यादा फौजियों का शुक्रिया अदा किया, जिन्होंने जंग में हिस्सा लिया और उन पर फख्र का इजहार किया। इन 1.5 लाख में जर्मनी के 1100 फौजी शामिल थे, जिनमें से 59 जंग में हलाक हुए, जो दूसरी जंग अजीम के बाद जर्मन फौज की सबसे ज्यादा हलाकतें हैं। इसके अलावा इटली की फौज ने भी हेरात का मिलिट्री कैंप अफगान फौज के हवाले कर दिया है। अफगान कमांडरों ने शिकवा किया है कि जाने से पहले इटली की फौज ने अपने हथियार निकाल लिए और कुछ को तबाह कर दिया। हमारे लिए किसी किस्म का असला नहीं छोड़ा गया। दूसरी जानिब तालिबान के इक़्तिदार में आने के खौफ से अफगान शहरियों की बड़ी तादाद ने मुल्क से बाहर जाने की कोशिशें शुरू कर दी हैं। अफगानिस्तान में हालिया दिनों में पासपोर्ट हासिल करने के लिए पूरे मुल्क से काबुल पासपोर्ट ऑफिस आने वाले शहरियों की तादाद में इजाफा हुआ है। अफगानिस्तान में पासपोर्ट अथॉरिटी रोजाना 10,000 पासपोर्ट शहरियों को दे रही है। पासपोर्ट के लिए दरखास्त देने वालों में ज्यादातर सरकारी मुलाजिम या वो लोग हैं जो गैर मुल्की इदारों में काम करते हैं। अगरचे नेटो के अरकान ममालिक ने गुज़श्ता 20 साल के दौरान उनके साथ काम करने वालों, खासकर ट्रांसलेटर या मुतरजमीन को पनाह देने के वादे किए थे, लेकिन इनमें से बाज नेटो से पहले ही अफगानिस्तान छोड़ने की कोशिश कर रहे हैं। अक्सर ममालिक अब भी बगैर किसी पाबंदी के अफगान शहरियों को वीजा जारी करते रहते हैं। ताहम अब उन्हीं ममालिक ने हाल ही में अपने वीज़ों की तादाद को कम कर दिया है या फिर वीज़ा की शराइत को बढ़ा दिया है। ऐसी सूरत हाल में वीज़े के गैर कानूनी इजरा का कारोबार बढ़ गया है। अफगानों की एक बहुत बड़ी तादाद पड़ोसी ममालिक पहुंचना चाहती है।